basically when I have the complete distribution of the intensity levels of the pixels. Now, for a small value of the intensity levels, I can do it per intensity. But when I have 255 values, then it may become a little cluttered ki 255 idhar gradations hai. So I could have 255 mein ye bhi kar sakte the ki 1 se leke 2 and so on. I could have 255 levels, or I could define intervals. So I could say 0 to 10, then 10 to 20, jaise hum log pehle karte the, binning karke 30 to 40, and then ultimately I'll have 260, 250 se leke. Is tarah se binning kar denge. और यहाँ पे हम उनको दिखा सकते हैं. सो मे बी 1, 2 इस तरह से दिखा दिया, तो 1, 2, 3 इस तरह से लिख के, एंड आई कैन हैव वैल्यूज. फिर बिनिंग कैसे करेंगे, देन व्हेन आई ट्राई टू फाइंड आउट इफ आई हैव अ वेरी बिग इमेज, सो मे बी आई हैव अ 16x16 इमेज, सो दिस विल हैव 256 वैल्यूज. इन दिस 256 वैल्यूज आई विल स्टार्ट सेइंग कि एक एक हम लोग एक तरह से चार्ट बनाएंगे. सो फ्रीक्वेंसी टेबल बना रहे हैं. So 0 to 10 intensity value, 10 to 20, and so on till 250 to 260. Intensity values banayenge, isme maybe 10 pixels hain, maybe 20 pixels hain, isme aate aate ho sakta hai wapas 10 hi pixel hain, and jo bhi distribution aayega udhar hum isko line ki tarah dikha denge. So I have a histogram plotted. Is the histogram concept clear to everybody? It's the normal mathematics mein jaise histogram banate the, it's the same thing. And you have discrete values of intensity values of the image here. So is it clear? Excuse me, ma'am. Hello. Ma'am, what's the meaning of binning? Binning means ki beta humne kya kara ki ek humne containers bana diye. Right? So I decide ki hum kitne values mein hum distribute karenge. So 0 to 255 mein I said ki I want 0 to 10, 10 to 20. Is tarah se mein ko ye binary distribution mein kar de rahi hun. कंटेनर्स बना दे रही हूँ, राइट? आई कुड हैव टेकन 0 टू 40, 40 टू 80, सो इनको हम बिन्स कहते हैं, राइट? सो इनको हम ओवरलैपिंग ऑफ रोज एंड कॉलम्स? नो नो नो, इट्स नॉट लाइक दैट. इट इज बेसिकली व्हाट आई एम ट्राइंग टू डिसाइड इज कि कौन सी इंटेंसिटी वैल्यूज को हम हिस्टोग्राम में पुट करेंगे. और एक कंटेनर हो गया, एक बिन है, एक वेस्ट बिन है, एक बिन है जो कि कलेक्ट कर रहा है बिटवीन 0 टू 40. तो जितनी भी इंटेंसिटी वैल्यूज बिटवीन 0 एंड 40 आएगा वो इस बिन में आएगा. Right? So okay, individually, yes. Understood? Yes, ma'am. हाँ. So then the histogram is not very cluttered. तो हम लोग binning भी कर सकते हैं, और otherwise we can go for individual intensity values also. Right? Both the things are possible. Any other questions, anybody? Okay. तो अब हम लोग क्या कर रहे हैं कि suppose मेरे पास एक histogram है, and I say that I want only this part to be highlighted. Right? Why did I tell you? Because abhi hum log kya kar rahe? I want to highlight a specific range of gray pixels. So I want to say ki bhai idhar jo bhi hai, I'm not worried. Ye mera foreground ho sakta hai. Background or foreground hota hai concept. Background kya ho gaya? Jo bhi piche ki intensity values hai. Aur foreground jo bhi ek image hai samne. So maybe there's a tree or something here. So that could be my foreground. Hold on beta, ek minute. जी सर, सर मेरी क्लास चल रही थी, बताइए. जी जी सर, सर इनको डिपार्टमेंट भेज दीजिए, वहाँ पे दर्पण है, एडमिशन्स ले रहा है सर. ठीक है जी. हेलो. हाँ ओके, सो कैन यू हियर मी ऑल ऑफ यू? मेरा सुनाई दे रहा है? Yes, ma'am. Okay. अब हम लोग क्या कह रहे हैं कि एक ग्रे लेवल स्लाइसिंग में आई वॉन्ट अ पर्टिकुलर रेंज टू गेट हाईलाइटेड. तो अब उसके लिए हम लोग कैसे कर सकते हैं? तो वी आर लुकिंग एट दैट अप्रोच. सो देयर इज समथिंग कॉल्ड अ थ्रेश होल्डिंग. थ्रेश होल्डिंग में क्या हो गया? अब हमने सीधे सीधे बोल दिया कि I have defined ki anything less than, so if my intensity is less than 4, to output isko 0 kar do. R agar greater than 6 hai, to output 0 kar do. Iska kya matlab hua? Koi batayega meko?
सो इफेक्टिवली जो भी हमारा हिस्टोग्राम है उसमें अगर 4 और 6, इधर 4 है 4 6 है, अगर 4 के और 6 के बीच के वैल्यूज आउटपुट शो करेगी, मतलब करेक्ट. सो सिर्फ 4 और 6 की वैल्यूज जो भी होंगी वो रिफ्लेक्ट करेंगी, उसके आगे पीछे सब जीरो हो जाएगा. सो जितने भी नंबर ऑफ पिक्सेल्स इधर 4 और 6 में होंगे, 4 5 6, उतने दिखेंगे हमें, उसके अलावा सब कुछ इज लॉस्ट. सो आई विल हैव नो इंटेंसिटी हियर, देयर बी नो नंबर ऑफ पिक्सेल्स हियर, सो दीज इंटेंसिटीज विल नॉट बी रिप्रेजेंटेड. सो थ्रेशहोल्डिंग से जनरली क्या होता है, वी हैव अ बाइनरी इमेज. व्हाई? बिकॉज अल्टीमेटली हम क्या कह रहे हैं, इफ द वैल्यू इज बिटवीन 4 and 6, देन इट इज शोन. सो आई हैव टू डिसाइड द थ्रेशहोल्ड. तो अब ये कहाँ इंपॉर्टेंट होता है. अच्छा, अब लेट्स सी कितना तुम लोग को समझ में आता है. सपोज आई गेट दिस काइंड ऑफ अ हिस्टोग्राम, ठीक है, ये 0 है और ये 255 है. कैन एनीबडी टेल मी व्हाट काइंड ऑफ अ, इसमें क्या इमेज दिखेगी, किस तरह की होगी, कुछ डिटरमिन कर सकते हो इस तरह के हिस्टोग्राम में? कोई बता सकता है क्या आउटपुट एक्सपेक्ट करोगे? एनीबडी? मैम, इमेज या तो बहुत डार्क होगी या तो बहुत ब्राइट होगी. दोनों चीजें होंगी, या तो नहीं होगा बेटा, कुछ पिक्सेल्स yes, होंगे, है ना. सो काफी सारे पिक्सेल्स हैं जो कि डार्क हैं, और बहुत ज्यादा उससे ज्यादा होंगे जो ब्राइट है. तो फेडेड नहीं होंगे मतलब? हाँ, तो इस तरह के देखो, इस तरह के होंगे कि अगर कोई इस तरह की इमेज देखो, अब इसी में अगर थोड़ा सा ग्रे लेवल पीछे होता और ये ब्राइट होता तो इस तरह की इमेज होती. मे बी इसके भी थोड़े से कलर्स ब्राइट होते, पूरा व्हाइट नहीं होता. तो एक बड़ा क्लियर डिस्टिंक्शन है बिटवीन बैकग्राउंड एंड फोरग्राउंड. हो सकता है ये बैकग्राउंड हो, ये फोरग्राउंड हो, ये फोरग्राउंड हो, ये बैकग्राउंड हो, कुछ भी हो सकता है, बट क्लियर डिमार्केशन है. सब लोग इसका हिस्टोग्राम बना सकते हैं, किस तरह का होगा? कैन यू ट्राई टू विजुअलाइज द हिस्टोग्राम ऑफ दिस? सो सपोज आई हैव 0 and 255. सो इस 0 इधर रिप्रेजेंट कर लेते हैं. 0 पे कितने पिक्सेल्स होंगे? 0 इज व्हाट? ब्लैक. सो मे बी इफ दिस इज, लेट्स अज्यूम दैट इट इज लाइक 30 x 30, 900 पिक्सेल्स हैं सपोज ये. आई एम जस्ट अज्यूमिंग, राइट? सो यू कैन सी 9 almost, वी कैन से 500 पिक्सेल्स के करीब हो सकता है ब्लैक हो. सो आई विल हैव 500 लाइक दिस, ये 500 होगा. एंड 255 पे आई मे हैव 400 पिक्सेल्स, समथिंग लाइक दिस. यस और नो? इसका हिस्टोग्राम समझ में आ रहा है सबको? बेटा किसी को प्रॉब्लम yes, ma'am. किसी को प्रॉब्लम है तो पूछ लो. तो अगर इस तरह का कभी भी हिस्टोग्राम दिखे तो यू कैन क्लियरली अंडरस्टैंड कि ये दो अलग अलग ऑब्जेक्ट्स दिख रहे हैं इस इमेज में. सो हिस्टोग्राम इज एक्चुअली यूज्ड. एक होता है, आगे पढ़ोगे, ऑटसू सेगमेंटेशन. सो सेगमेंटेशन में क्या होता है, वी आर ट्राइंग टू फाइंड आउट द फोरग्राउंड एंड द बैकग्राउंड, वी आर ट्राइंग टू सेपरेट दीज टू थिंग्स. सो हिस्टोग्राम इज अ वेरी गुड विजुअलाइजेशन फॉर बींग एबल टू सी सच सेगमेंटेशन के लिए वैल्यूज, राइट? विच आगे डिटेल्स में आएगा, बट यू शुड अंडरस्टैंड. सो इसमें क्या है कि अगर हम थ्रेशहोल्डिंग कर देंगे कोई भी इमेज में, तो क्या होगा, अगर मैंने कह दिया इस रेंज को तुम पूरा ब्लैक कर दो, तो क्या होगा, ये सारे जितने भी पिक्सेल्स हैं ऐड होके यहाँ पे दिख जाएंगे. और मैंने कहा इन सबको व्हाइट कर दो, तो ये सारे ऐड होके यहाँ पे आ जाएंगे. टोटल नंबर ऑफ पिक्सेल्स मे बी इधर टोटल जो है 300 पिक्सेल्स थे, इधर हो सकता है 500 थे, तो ये 300 पे बन जाएगा, ये 500 पे बन जाएगा. ये क्लियर हो रहा है सबको? यस और नो? इफ यू हैव अ प्रॉब्लम प्लीज आस्क. आगे बढ़ते हैं. सो अब ग्रे लेवल स्लाइसिंग में अगर देखो, इफ आई हैव दिस काइंड ऑफ एन इमेज, आई नो ये तो नॉर्मल ट्रांसफॉर्मेशन है, मतलब ये ओरिजिनल इमेज है. अगर मैंने इस तरह का ट्रांसफॉर्मेशन कर दिया, सो व्हाट डज इट मीन? कैन एनीबडी टेल मी व्हाट इज हैपनिंग हियर? मैम यहाँ एक थ्रेशोल्ड दे दिया है जहाँ पे मतलब परफेक्ट. सो दिस इज अप्रोक्सीमेटली 122 के आसपास, मान लो कि हमने थ्रेशोल्ड दे दिया. इससे कम की वैल्यू सबको क्या कर दो, ब्लैक कर दो, और इससे ज्यादा की सबको व्हाइट कर दो, एंड आई गेट अ बाइनरी इमेज. यस, सो बाइनरी इमेजेस आर लाइक दिस, दे कैन बी सीन लाइक दिस. सो अ थ्रेशोल्डिंग इज एन एग्जाम्पल ऑफ ग्रे लेवल स्लाइसिंग ओनली. नाउ सपोज आई से दिस इज एन एग्जाम्पल. So I say that threshold the image with value R is equal to 70. So जब 70 है तो
ये 70 के ऊपर है ये 1 हो जाएगा, ये 70 के नीचे है 0 हो जाएगा, ये सब 1s हो जाएंगे. एनीथिंग अबव 70 विल बी 1. इक्वल टू है कि नहीं है? इक्वल टू पे नहीं है, सो एनीथिंग अबव दिस विल बी 1. दीज पिक्सेल्स विल बिकम 1, द रेस्ट विल बी 0. इज इट क्लियर? उल्टा भी कर सकते थे, थ्रेशोल्ड से हम लेस करके हम आई कुड हैव क्रिएटेड अ 0-1 का ऑपोजिट क्रिएट कर सकते थे. एंड इधर 1 बेसिकली मान के चलो दिस इज 255 ओनली, सो इट्स वाइट एंड 0 इज ब्लैक. इज इट क्लियर? सो दिस इज द मोस्ट सिंपल थ्रेशोल्डिंग एग्जाम्पल. नाउ कैन यू डिस्टिंग्विश बिटवीन दीज टू सेगमेंटेशन वैल्यूज ग्रेज लेवल स्लाइसिंग में इनपुट आउटपुट के बीच में? कैन यू डिस्टिंग्विश बिटवीन दीज टू? Can anybody tell me क्या हो रहा है? Is anybody able to visualize what is happening here? But I need to know because तुम लोग को समझ नहीं आ रहा है या आ रहा है, मेरे को ऐसे पता नहीं चलता है. कुछ भी बोलो, बताओ, कोशिश करो. What is happening here in this one? इन दोनों में difference क्या है? दोनों ए और बी की वैल्यूज को हाईलाइट कर रही है कि नहीं? ए और बी की कुछ भी वैल्यू हो, इट इज गिविंग मी दिस आउटपुट. हियर आल्सो बिटवीन ए एंड बी आई एम गेटिंग दिस आउटपुट, सो इट इज हाईलाइटिंग वैल्यूज बिटवीन ए एंड बी. दिस इज क्लियर और नॉट? If anybody has a problem, पूछ लेना, because I don't know how long to wait, और मेरे को समझ नहीं आता है. तो anyways, right? Now here, if A to B के बीच में highlight हो रहा है, इधर क्या हो रहा है? Anything which is not between A and B is being lost. You are just converting it to a some intensity value. कि इसको जो है almost blackish, greyish type का कर दो. जो भी था आगे पीछे, that is lost. इधर क्या है? जो भी पीछे था, उसको वैसे ही retain करो, linear है. इधर भी इसके आगे जो था उसको ऐसे रिटेन करो. सो दिस इज अ पीस वाइज लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन. हम कह रहे हैं लेस देन है तो जो वैल्यू थी वही रखो, आगे है तो जो वैल्यू है वही रखो, बीच की वैल्यूज को हाईलाइट कर दो. सो इसका आउटपुट क्या होगा? इसका आउटपुट विल बी समथिंग लाइक मे बी दिस. सो वॉट विल हैपन इज जितनी भी इंटेंसिटी वैल्यू, सपोज ये वाला है, ये हाईलाइट हो गया इतना पोर्शन और बैकग्राउंड इज रिटेन्ड एज सच. इसमें क्या होगा? अगर ये वाला ट्रांसफॉर्मेशन लगाएंगे, बैकग्राउंड विल बी कम्प्लीटली लॉस्ट. सो यू कैन सी एनी वैल्यूज विच आर नॉट बिटवीन दिस, ये वाली वैल्यू सब लाई कर रही थी इस पिक्सल इस इंटेंसिटी के बीच में, सो दे विल बी रिटेन्ड. एनीथिंग लेस एंड ग्रेटर विल बी लॉस्ट. सो दिस ऑल विल बी कम्प्लीटली लॉस्ट, द बैकग्राउंड इज कम्प्लीटली रिमूव्ड, राइट? So this is the difference between highlighting with background preservation and without background preservation. You want the background to be removed, right? So these are the two options. Now here also I say perform the gray level slicing with T1 and T2 given to you. So what does it mean? I'm saying that anything between 70 and 150 that needs to be retained. Anything above that or below that you have to either remove it. तो हम इधर रिमूव कर रहे हैं और इधर हम प्रिजर्व कर रहे हैं. सो 70 टू 250, तो एनीथिंग बिटवीन दैट उसको हम हाईलाइट कर रहे हैं. तो अब इधर से स्टार्ट करते हैं, ये 70 टू 150 के बीच में है, ये 70 टू 150 के बीच में नहीं है, सॉरी. दिस वन इज देयर, दिस वन इज देयर, दिस वन इज ऑल्सो इंक्लूसिव है तो, और दिस वन. तो ये सब पिक्सेल्स तो 250 में कन्वर्ट हो जाएंगे, 255 मैक्सिमम वैल्यू. एंड इफ आई एम रिमूविंग द बैकग्राउंड, बाकी सब जीरो हो जाएगा. सो दिस इज दैट ट्रांसफॉर्मेशन. इस तरह से ऐसे ट्रांसफॉर्मेशन है. इस वाले में क्या है कि बैकग्राउंड जो है वो रिटेन करो, इसको हाईलाइट कर दो और बाकी सब भी रिटेन करो. तो ये वाला पोर्शन तो कुछ होगा नहीं क्योंकि ये मैक्सिमम है 255, और बाकी सब वैसे ही कि वैसे ही वील कॉपी देम. रादर देन putting them to zero, we will retain those values. So only these values are converted to 255, rest of them are copied. Can you see that? Ye 230 hona chahiye, 233 nahi hona chahiye. Is this clear to you?
कैन यू रिलेट इट विद दिस? यस और नो? आगे बढ़े बेटा, थोड़ा सा बताते रहो कि क्लियर है। यस मैम, यस मैम। आगे बढ़ते हैं बिट प्लेन स्लाइसिंग। नाउ व्हाट आर बिट प्लेन स्लाइसिंग, इसको कैसे करते हैं, व्हाट इज इट? सो अज्यूम दैट आई हैव एन 8 बिट इमेज। 8 बिट इमेज में इस तरह से आई हैव एन इमेज, हर एक की अपनी इंटेंसिटी वैल्यू है। सो मे बी द इंटेंसिटी वैल्यूज विल रेंज बिटवीन मे बी 0 है, कुछ 2 to 55 है, कुछ 120 है, कोई भी नंबर्स होंगे, 140, 150, मे बी 0 अगेन, वट एवर इट इज, राइट, 255, 100, सम एम्बिगुअस वैल्यूज आई पुट इन हियर, कुछ भी वैल्यूज हो सकती है बिटवीन 0 to 255। नाउ यू नो हाउ टू कन्वर्ट नंबर्स टू बाइनरी, यू नो दैट दीज नंबर्स आर ऑलवेज स्टोर्ड एज बाइनरी इन द कंप्यूटर, राइट? सो वी ऑलरेडी नो दैट एंड यू नो हाउ टू कन्वर्ट इट। So zero would be effectively 8 zeros. 255 would be effectively all ones. 120 का binary conversion कोई बताएगा क्या होगा? 120 का binary conversion बता दो भाई, मैं नहीं करूंगी। Anybody? आई थिंक ये होना चाहिए, इसका कन्वर्जन हो गया। सो एवरी नंबर दैट यू हैव इट कैन बी कन्वर्टेड टू बाइनरी, मे बी इट इज रॉन्ग ऑल्सो, बट आई जस्ट, तीन ही है तो इधर एक जीरो होगा शायद, सो इट विल बी 0111 and 100, ऐसे होगा। नाउ व्हाट वी कैन डू इज, अब इन सबका हम LSB, लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट सबका देख सकते हैं, तो LSB अगर हम हर पिक्सेल का देखें, सो इस वाले का जीरो होगा, इसका जीरो होगा, 255 वाले का वन हो जाएगा, 120 वाले का जीरो हो जाएगा, इस तरह से। आई एम जस्ट टेकिंग दीज वैल्यूज हियर राइट नाउ, आई एम लुकिंग एट जस्ट दीज वैल्यूज, ऑल ऑफ देम, एंड आई एम कन्वर्टिंग इट टू बाइनरी। सिमिलरली आगे वालों का हर एक का हो जाएगा। तो LSB सबका प्लॉट कर लिया, देन ऐसे करके आई हैव हाउ मेनी प्लेन्स कैन आई हैव, दिस इज वन प्लेन बिट जीरो, सिमिलरली आई कैन हैव बिट 1, 2, 3 एंड आई विल गो अप टू बिट 7, बिट 7 विल बी माय मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट MSB। इज इट क्लियर टू एवरीबडी, LSB एंड MSB एंड सारे प्लेन्स? So I will have 8 planes like this. Yes or no? Is it clear? Ma'am, ये पूरे सबके LSBs लिख रहे हैं ना, तो ma'am bit 7 MSB कैसे हो गया? Bit 0 बेटा, bit 0 मैंने देखा है, ये bit 0 है, ये bit 1 है, ये bit 7 है। अगर 0 है ना, 0 से स्टार्ट करेंगे तो MSB क्या होगा? Bit 7 होगा ना? कन्वेंशन हम लोग यही, हाँ, तो वही वाले से। तो आई हैव 8 प्लेन्स स्टार्टिंग नंबरिंग, अगर हम जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं तो 8th प्लेन हमारा 7th प्लेन होगा नंबरिंग में, राइट? आई विल हैव 8 प्लेन्स, इज इट ओके और नॉट? यस मैम। सो सारे नंबर्स के आई एम टेकिंग ऑल द बिट्स वैल्यूज। अच्छा, और किस तरह की वैल्यूज दिख रही है ये सारी? कैन यू सी दैट दीज आर बाइनरी वैल्यूज? अल्टीमेटली या तो 0 है या 1 है, हर एक प्लेन ऐसे ही होगा। यस, सो आई कैन हैव 8 प्लेन्स एंड ऑल ऑफ देम विल बी बाइनरी, दीज आर नोन एज बिट प्लेन्स, एंड दिस इंटायर प्रोसेस इज नोन एज बिट प्लेन स्लाइसिंग। अब इसका मतलब क्या होता है, क्यों करते हैं, वो हम लोग बाद में अभी देखेंगे। पहले यू नीड टू अंडरस्टैंड कि ये देखो इस तरह से है, अब ये शायद और क्लियर हो जाएगा। सो आई हैव दिस, एक पिक्सल हमने ले लिया एंड आई हैव लीस्ट सिग्निफिकेंट 1, फिर 1, फिर 0, फिर 0, ऐसे करके सारी वैल्यूज टिल MSB। सो दिस इज माई MSB एंड दिस इज माई LSB।
And for each and every pixel in the image, I will have all these values. So हम क्या करते हैं सारी values को suppose this is one pixel. Now I could have maybe इसका size हम लोग ले लेते हैं कि 30x30 image है. तो हर 30x30 size एक हमारे पास सारे planes का आ जाएगा. Is it clear to know to everybody? I will have 900 pixels in every bit plane slice. Now this is known as a bit plane slice. Each of them is a bit plane slice here. I'll have 8 such planes. All will have the size of 30x30. All will be binary. And these are known as bit plane slicing slices basically. And this process is known as bit plane slicing. अगर हम इसको ऑब्जर्व करते हैं सो यू विल सी अगर ओरिजिनल इमेज इस तरह की है तो इस तरह की वैल्यूज दिखने लगती हैं. अभी हम लोग एक्सपेरिमेंट भी लिखेंगे इसका प्रैक्टिकली. सो दिस इज अ मोर ल्यूसिड एग्जांपल. आई हैव टेकन 0 to 7 थ्री बिट इमेज है. थ्री बिट इमेज में ऑब्वियसली थ्री प्लेन्स बनेंगे. इज इट क्लियर? फोर बिट इमेज है तो फोर प्लेन्स बनेंगे बिकॉज हर एक रिप्रेजेंटेशन बिट का विल गिव मी अ डिफरेंट बिट प्लेन. If you have any problems, please ask. Otherwise, but बढ़े आगे. Clear है सबको? तो अब इसको हम लोग करते कैसे हैं? How do we actually try to visualize this? So I'll just show you. मेरे को transformations. अच्छा हाँ, एक चीज जो पहले की रह गई थी. I was trying to discuss this last time also. I don't know if you heard it or not. क्योंकि शायद blank हो गया था. तो इफ यू रिमेम्बर व्हेन वी वर ट्राइंग टू एड वैल्यूज टू द पिक्सेल तो वो अजीब सा हो रहा था. ब्लैक एंड व्हाइट टाइप की इस तरह की इमेज आ रही थी व्हेन वी वर एडिंग एन इंटेंसिटी वैल्यू ऑफ 100. सबको याद है ये एक इमेज हमने बता दिया था आपने लास्ट क्लास में. हाँ ये सुन लिया था तुम लोग ने एड वाला. अच्छा मेरे को लगा शायद वो हुआ नहीं. ठीक है चलो फिर अच्छा है. तो अब अच्छा ये वाला पार्ट और रह गया था इसको बिटवाइज ऑपरेशंस. डिड आई कवर दिस आल्सो बिकॉज आई कवर्ड इट देन आई रियलाइज्ड कि ऑफ हो चुका है और कनेक्शन ऑफ था. नो मैम ये पार्ट नहीं बताया बस आपने वो रैपिंग कोड. अच्छा तो मैंने अच्छा उसके आगे मैंने ये बता दिया था तो मैं ये वाला और कवर कर देती हूँ. लेट्स सी. सो हियर पहले अगर देखोगे तो व्हाट हैव वी डन हियर. आई हैव क्रिएटेड अ जीरोस का ये इतना बड़ा एरे साइज. सो 300x300 एंड आई हैव थ्री चैनल्स. सो आई हैव 300 रोज कॉलम्स एंड थ्री प्लेन्स एंड आई हैव क्रिएटेड अ कैनवस हियर. ब्लू कलर कैसे डिफाइन करा है? BGR में आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दिस इज 255. ये 00 रख लिया तो ये ब्लू कलर हो गया. अगर मेरे को व्हाइट लिखना होगा तो कैसे होगा एप्पल के बेस में? कैन एनीबडी टेल मी? जनरली जब हम रेक्टेंगल बनाते हैं तो अभी उस पर मैं आती हूँ बट आई कैन डिफाइन कलर्स हियर. रेड क्या होगा? तो BGR में रेड ऐसे होगा. नाउ इफ आई से आउट थ्री एक मैंने इमेज ली एंड आई एम सेइंग cv2.rectangle. सो दिस इज एन इनबिल्ट कमांड. कहाँ बनाना है कौन सी कैनवस पे बनाना है. सो आई हैव डिफाइंड अ कैनवस एंड इट इज अ ब्लैक. अभी एनपी जीरोज हैं तो इट विल बी अ ब्लैक कैनवस बिकॉज जीरो वैल्यूज हैं इसमें. एंड आई एम सेइंग ये स्टार्टिंग पॉइंट है. तो अच्छा ये बताओ कॉलम कॉमा रो होगा रो कॉमा कॉलम होगा? क्या हम कॉलम कॉमा रो? परफेक्ट. सो ये कॉलम कॉमा रो. सो कॉलम 200. सो आई विल गो 200 प्लेसेस कॉलम इधर में. सो दिस इज 200 एंड दिस इज 50. तो आई विल गो 50 डाउन द रोस. ये स्टार्टिंग पॉइंट हो गया रेक्टेंगल का. एंड पॉइंट मैंने ये वाला डिफाइन कर दिया. इफ आई डिफाइन दीज टू पॉइंट्स आई विल बी एबल टू क्रिएट अ रेक्टेंगल और नॉट? ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट बिकॉज इससे क्या है लेंथ और हाइट दोनों आ जा रही है. वी नो रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी कि हमेशा ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल. सो हियर आई हैव डिफाइंड. सो इसकी विड्थ क्या होगी? 200 और 225. सो बेसिकली 25 विड्थ एंड 125 माइनस 50 कितना हुआ? 75 हाइट का एक रेक्टेंगल बना दो. और कौन सी कलर का बना दो? आई हैव डिफाइंड व्हाइट हियर. लेट्स से इट्स रेड.
और रन करे माइनस वन इज टू फिल, अभी दिखा रही थी मैं, अभी बता रही हूँ, मैंने कनेक्ट नहीं करा है, लेट मी कनेक्ट दिस। बेटा ये सब कोड अपने आप लिखते चलो, तुम लोग भी अपने अपने, आई वुड प्रेफर दैट यू पीपल, इफ यू वॉन्ट आई कैन कॉपी द कोड इन द चैट सो दैट यू कैन कीप एग्जीक्यूटिंग, राइट? सो इट विल बी बेटर, अपने अपने वो खोल लो, मैं इधर डाल देती हूँ, तो साथ में एग्जीक्यूट करते चलोगे तो प्रैक्टिकली ज्यादा सीखोगे। ट्राई टू कॉपी एंड एग्जीक्यूट। अब कौन ज्वाइन कर रहा है? सो हियर ये वाला आ गया आउटपुट, ठीक है? अब माइनस वन मतलब इट विल फिल द बॉक्स, आई वांट इट टू बी फिल्ड, अगर नहीं फिल करोगे तो सिर्फ आउटलाइन आएगी, ओके? हाँ बेटा, एनी प्रॉब्लम? आ गया, आ गया, नो मैम, यस। कॉपी दिस आल्सो, ये भी एग्जीक्यूट करके देख लो, ये कीप डूइंग दिस सो दैट प्रैक्टिकली यू हैव द कोड आल्सो विद यू एंड यू कैन try to do it so that you are able to see ki kya ho raha hai effectively. Now here I create another canvas, canvas 2, similar karenge height of it because add or subtract or kuch bhi arithmetic operations karne mein canvas size should be the same and I have created 250 ye wala de diya hai 250, so iski width kitni ho gayi, iski width bhi 50 hai, height bhi 50, so it is a square. And it will also be filled. So ये execute कर दिया. Now I say and these images. Bitwise and में क्या होता है? जहाँ जहाँ दोनों के common values होंगे, वो value one and हो जाएगी. So it will be 255 effectively. बाकी सब zero हो जाएगा. So can you see intersection में दिख रहा है सबको? मैं ये भी code डाल देती हूँ. Try to visualize बेटा, execute करके देख लो, so you will see ending हो रही है। अब मेरे को कोई और करके इन्हीं सब में अपने आप और करने की कोशिश करो and show me, और का code इधर paste करो और साथ में मेरे को screen share कर लो चाहे तो अपनी, तो show what is the output like. So this is the kind of output that you will get. और में क्या होगा? कहीं पे भी दोनों में white होगा तो वो white हो जाएगा. So can you realize these bitwise operations very clearly now? Is it clear? Are you able to hear me? Ma'am. Are you people finding the course tough? See, you have ma'am. To... हाँ बेटा बोलो. मैम जो ब्लैक पीछे कैनवास है मैम उसमें पिक्सल वैल्यू सारी जीरो होनी चाहिए, जीरो होंगी. तो मैम जब एंडिंग करेंगे तो जो आउटपुट आएगा तो वो पूरा जीरो हो जाएगा, तो उस हिसाब से पूरा ब्लैक हो जाना चाहिए.
बेटा एंड कर रहे हैं, तो देखो इसको इससे एंड कर रहे हैं. कैन यू सी दीज टू इमेजेस? यस मैम. हाँ एक मिनट रुको, इसको थोड़ा सा कर देते हैं. कैन यू सी दीज टू इमेजेस? अब इसमें क्या है, एंड में क्या होगा, जहां जो कॉमन पोर्शन है दोनों में, जहां 255 है वो तो एंड करने में 255 ही रहेगा. सो ये पिक्सेल्स कॉमन है, जो पिक्सेल्स कॉमन है ये दोनों में, सॉरी इन दोनों में, जहां जहां जो पिक्सेल्स कॉमन है जो, वो तो 255 रहेंगे एंड करने में, बाकी सब जीरो हो जाएंगे. तो यू कैन सी ये एक छोटा सा वो बन गया है. मैम पिक्सेल वाइज एंडिंग नहीं होगी? पिक्सेल वाइज एंडिंग हो रही है ना बेटा, लेकिन 255 को 255 इधर ऐसे ये मान के चलो, 255 इधर इसको पूरा रख दिया, ये वाले स्क्वायर को यहाँ रख दिया, तो जहां पे ओवरलैप है 255 विद 255, 255 एंड विद 255 विल गिव मी 255 ओनली. 1111 है, उसको एंड करोगे 111 से तो क्या मिलेगा, 111 ही तो मिलेगा ना, तो ये 255 ही तो मिलेगा, बाकी सब जगह जीरो हो जाएगा. जहां पे भी कॉमन पिक्सेल्स नहीं होंगे वो सब जीरो हो जाएंगे. सो दैट इज व्हाई ये वाला पार्ट लॉस्ट हो गया, ये वाला पार्ट इधर लॉस्ट हो गया, इधर का इधर और इसकी नीचे की इतनी, और वो सब इधर रिटेन हो जाएगा. और में क्या होता है, आइदर ऑफ द टू. इज इट क्लियर? यस मैम. ठीक, तो ये हम लोग, दिस इज द, दिस वन पार्ट वाज लेफ्ट व्हिच आई कुड नॉट कंप्लीट आई थिंक बिकॉज ऑफ द प्रॉब्लम. ये सब अच्छा, लॉगरिथमिक हम लोग ने कवर कर लिया था आई थिंक. गामा रे करेक्शन मैंने बता दिया था, बट वो आई थिंक ये भी शेयर नहीं हो पाया था, सो आई विल जस्ट ब्रीफली गो थ्रू दिस ऑल्सो एंड आई विल कॉपी द कोड सो दैट यू पीपल कैन एक्चुअली इम्प्लीमेंट इट. ये रन करके भी देख लो इसमें क्या कर रहे हैं. आई हैव रेड एन इमेज हियर, एक फॉरेस्ट की इमेज है ये वाली. अब इसमें गामा करेक्शन अप्लाई कर रहे हैं. सो गामा करेक्शन, इफ आई हैड टोल्ड यू, इट मेक्स थिंग्स ब्राइटर, और गामा करेक्शन जनरली मॉनिटर्स में इनबिल्ट होता है. सो एक डार्क इमेज को थोड़ा सा लाइट करने के लिए हम पॉजिटिव गामा, और गामा की वैल्यूज अलग अलग हम चेंज कर सकते हैं. सो यू कैन जस्ट रेफर द डायग्राम दैट यू हैड, इस तरह का एक गामा का था, और उसको हम अप्लाई करते हैं. तो इसमें क्या करा है, नाउ गामा में एनपी डॉट एरे 255 इनटू इमेज, ये कोई मेरे को बताएगा ये क्या कर रहे हैं हम लोग? एनीबडी? सो हियर वी आर नॉर्मलाइजिंग द वैल्यू आईएमजी की डिवाइड. देखो ये इंटीजर डिवाइड नहीं है, सो आई विल गेट अ फ्लोट वैल्यू आउट ऑफ दिस, और फिर उसको हम 255 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, एंड इट इज टू द पावर ऑफ 2.2. This was the formula which we had, gamma ka c into im r to the power gamma, is tarah se tha. So isko normalize karke hum to the power 2/2 jo humne gamma correction karna hai wo apply kar de rahe hain. Gamma ki hum log ne do values le li hai, 0.4 and 2.2. abhi inko concatenate karke kara, ek bar ye wali image bhi dekh lo, jo original image hai. That also you can visualize, so you'll be able to see kis tarah se work kar raha hai gamma. सो दिस इज द ओरिजिनल इमेज. अब देखो हमने जब गामा ये वाला करा है 2.2 वाला, सो वॉट इज हैपनिंग, इट इज बिकमिंग डार्कर, एंड वेन माई गामा इज 0.4 लेसर देन इट इज बिकमिंग लाइटर. सो दिस इज द गामा करेक्शन. ऑटोमेटिकली क्या होता है, जब हम सीआरटी यूज करते हैं एक पॉजिटिव ये डार्क दिखाता है, हम ये वाला इनबिल्ट अप्लाई कर देते हैं, तो ये इसके ऊपर जब अप्लाई करोगे तो ओरिजिनल इमेज दिख जाएगी. आर यू गेटिंग द पॉइंट और नॉट, इफ यू रिमेंबर द गामा करेक्शन? If not, you can go back to the lecture and see कि कहाँ पे गामा करेक्शन डिस्कस करा था. मैं इसमें दिखा देती हूँ फटाफट. गामा वाज, हियर. सो हियर लाइक आई वाज सेइंग, गामा करेक्शन में क्या होता है, मॉनिटर एक डार्क कर देता है इमेज को. सो इसी तरह से यहाँ पे मॉनिटर इसको डार्क कर दे रहा है. फिर हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक गामा करेक्शन अगर ओरिजिनल इमेज पे अप्लाई कर देते हैं तो वो लाइट हो जाती है, और फिर मॉनिटर पे अगर वो लगाते हैं तो वो नॉर्मल हो जाएगी. तो इसको अगर हम इस वाली इमेज पे अगर हम गामा करेक्शन लगाएंगे तो ये वाला आ जाना चाहिए.
राइट और जनरली हम लोग क्या रैंक रखेंगे, अगर 2.2 से कर रहे हैं तो उसका 1/2.2 से इधर करना चाहिए. इज एवरीबडी गेटिंग द पॉइंट? दिस यू विल हैव टू डू योरसेल्फ, ट्राई करना एंड सी इफ यू आर गेटिंग बैक द ओरिजिनल इमेज. इज इट ओके? यस मैम. ठीक, सो गामा करेक्शन इज डन. नाउ बिट प्लेन स्लाइसिंग करना था. सो सो दिस इज द बिट प्लेन स्लाइसिंग. इसको करके देख लेते हैं. पहले लेट्स डू द कॉन्ट्रास्ट स्ट्रेचिंग. सो कॉन्ट्रास्ट स्ट्रेचिंग में मैंने ऑलरेडी बताया था, जो हम लोग इफ यू रिमेम्बर मिन मैक्स कर रहे थे विजुअलाइजेशन के लिए. आई विल जस्ट शो इट टू यू अभी. So, पहले ये वाला केस देखो. व्हाट एम आई डूइंग? एक पाउट डॉट टिफ है, विच इज एन इमेज. जनरली बहुत लो रेजोल्यूशन इमेज है, एक लो रेजोल्यूशन नहीं सॉरी एक डार्क इमेज है. पाउट डॉट टिफ इस तरह की है. इस तरह का इमेज किस तरह का है, कैन यू फाइंड आउट? मतलब कुछ कैन यू विजुअलाइज क्या है इसमें? ना कहीं बहुत ज्यादा ब्राइटनेस है, ना कहीं बहुत ज्यादा डार्क है. इट इज लाइक अ मिड लेवल काइंड ऑफ अ हिस्टोग्राम. सो किस तरह का हिस्टोग्राम होगा इसका? इसका हिस्टोग्राम विल बी समवेयर लाइक इफ आई लुक एट द हिस्टोग्राम, इट बी समथिंग लाइक दिस. सब पिक्सेल्स बीच में कुछ ऐसे स्प्रेड होंगे, ना इधर कोई पिक्सेल होंगे ना इधर कोई पिक्सेल होंगे. सो फॉर सच एन इमेज आई नो आई हैव टू डू कॉन्ट्रास्ट स्ट्रेचिंग. कॉन्ट्रास्ट स्ट्रेचिंग के लिए एक इनबिल्ट फंक्शन है जो कि हम लोग यूज कर सकते हैं नॉर्मलाइज करके. सो नॉर्मलाइज में हम लोग क्या करते हैं, मिन मैक्स हमने वैल्यू दे दी कि नॉर्मलाइजेशन की कई सारे इसमें एल्गोरिथम्स हैं. वी यूज द मिन मैक्स. मिन मैक्स मतलब मिनिमम जो वैल्यू हम दे रहे हैं 20 and 200, ये वाली वैल्यूज पे इसको नॉर्मलाइज कर दो. सो ये इस तरह से हुआ. अगर इसको हम 0, 255, सो यू कैन सी इट्स मच बेटर. सबको दिख रहा है ये बेटर होते हुए? Yes or no? Can you see the difference? I say 100 and 200. Can you see the difference now? Yes, ma'am. So what is happening? इसमें हमने values और restrict कर दी कि बिल्कुल 100 and 200 में सारी values को map कर दो. And ये मेरी lower and upper limits हैं. So I can use this also. This is an inbuilt function. अदरवाइज वी कैन डू समथिंग लाइक दिस. इसमें पाइथन आती है तुम लोग को? एल्गोरिथम तो समझ में आ ही जाएगा. हमने क्या करा, पहले इमेज को रीड करा. इफ यू लुक एट द शेप इट विल हैव थ्री प्लेन्स, होंगी सबकी सेम वैल्यू, बट हमने इसको एक प्लेन में कन्वर्ट कर लिया इधर. अब हमने क्या करा, एक इमेज बनाई जीरोज ऑफ द सेम शेप. So basically, इसकी हमने rows and columns read कर लिया. Can anybody tell me what this particular line of code is doing? क्या हो रहा है इससे बताओ. अब बेटा तुम लोग आंसर नहीं करोगे तो बहुत ज्यादा monotonous हो जाएगा. मैम इमेज, मैम एक
मैम टू क्रॉस टू का मतलब उसी सेम इमेज का रो कॉलम का मतलब क्रिएट हो जाएगा. करेक्ट. सो सेम शेप का मतलब बेसिकली सेम साइज की इमेज एक क्रिएट हो जाएगी विद ऑल जीरो वैल्यूज एंड डेटा टाइप विल बी यूइंट 8. अब क्या है, अब हम लोग मिक्स मिन मैक्स अप्लाई कर रहे हैं, वी आर क्रिएटिंग दिस फंक्शन. सो हमने क्या करा, हम लोग आइटरेट कर रहे हैं ओवर शेप. जीरो मेरे को क्या देगा, रोज. शेप वन देगा कॉलम्स. सो आई एम आइटरेटिंग ओवर द रोज एंड कॉलम्स, वही डबल लूप करके एक एक पिक्सल की बात कर रहे हैं और हर पिक्सल को क्या सेट कर दे रहे हैं, 255 इंटू जो भी उस इमेज की ओरिजिनल वैल्यू है माइनस द मिनिमम वैल्यू. पूरे इमेज की हमने मिनिमम वैल्यू फाइंड आउट कर ली. सो अगर हमारे पास एक इमेज है विद वैल्यूज, सो मे बी आई हैव 120, 100, 100, 90, 100, 120, 150, 160, 90, 100, 100, 100. अब इसमें मिनिमम वैल्यू क्या हो गई, मिनिमम वैल्यू 90, मैक्सिमम क्या होगी 160. करेक्ट. सो ये वैल्यूज को हम लोग प्लग इन कर रहे हैं. तो हम लोग क्या कर रहे हैं, अब हमने हर पिक्सेल की वैल्यू में से ये माइनस कर दिया. सो ये क्या हो गया, एक तरह से ये 30 हो गया. यस, फॉर एवरी पिक्सेल वी आर सब्ट्रैक्टिंग. सो मिनिमम हमारा क्या जाएगा, जीरो जाएगा भाई जब हम इसको करेंगे. सो 90 माइनस 90 जीरो देगा. सो आई हैव सब्ट्रैक्टेड द मिनिमम वैल्यू फॉर एवरी पिक्सेल ओवर हियर एंड आई डू अ डिविजन. और क्या करते हैं, डिविजन रेंज से डिवाइड कर दे रहे हैं. रेंज क्या है इसमें, 190 माइनस 160 माइनस 90 70, हम उससे डिवाइड कर दे. तो ये एक तरह का नॉर्मलाइजेशन हो गया, राइट. हम लोग और उसको हमने फिर 255 से मल्टीप्लाई कर दिया. तो हमने क्या करा, वैल्यू को पुल अप कर दिया उसकी ओरिजिनल इंटेंसिटी वैल्यू के हिसाब से. ये एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है नॉर्मलाइजेशन का विच वी हैव अप्लाइड. सो यू कुड, इफ यू डू नॉट वॉन्ट टू यूज एन इनबिल्ट फंक्शन, आई कुड डू द नॉर्मलाइजेशन लाइक दिस एंड इधर. बट हम ये रेंज नहीं दे सकते फिर, है ना. इधर में हम रेंज स्पेसिफाई कर सकते हैं, इधर हम मिनिमम मैक्सिमम ऑलरेडी ले रहे हैं. सो ऑब्वियसली इट विल वर्क ओनली विद, अगर 8 बिट इमेज है तो 0 और 255 ऑटोमेटिकली हो जाएगा. एंड यू कैन सी दिस इज द काइंड ऑफ आउटपुट दैट आई गेट फॉर द सेम इमेज. इज इट क्लियर? सो दिस इज द बेसिक ट्रांसफॉर्मेशन जो हम लोग ने करा है अभी. ये वो वाला रियलाइज कर रहे हैं, कॉन्ट्रास्ट स्ट्रेचिंग वाला. बिट प्लेन स्लाइसिंग थोड़ा लंबा है, आई थिंक इट विल टेक मी मोर टाइम. सो आई विल फिनिश माई लेक्चर हियर, आई विल कवर दिस इंटायर कोड इन द नेक्स्ट क्लास. नाउ आई विल रिजर्व माई नेक्स्ट 10 मिनट्स फॉर एनी प्रॉब्लम्स दैट यू पीपल हैव. कुछ भी प्रॉब्लम है तो पूछ लो अभी तक. एक बेटा ये सिस्टम कर लो कि कोई भी प्रॉब्लम्स हैं सब लेके बैठा करो और पूछ लिया करो. आर यू पीपल फाइंडिंग द कोर्स टफ? बिकॉज अभी तो कोई मैथ्स आई भी नहीं है. अभी तो फूरियर ट्रांसफॉर्म्स अगर आएगा तो उसमें बड़ा. तो तुम लोग का क्या हाल है मैथ्स का, मेरे को पता नहीं है. जनरली अपने यहाँ मैथ्स इज वेरी वीक फॉर ऑल स्टूडेंट्स. सो आई हैव अ लॉट ऑफ ट्रबल व्हेन आई कम टू द फूरियर. और वो अभी इस बार तो इतना स्लो स्पीड है. तो क्या प्रॉब्लम है, तुम लोग को टफ लग रहा है, क्या लग रहा है? इफ एनीबडी कैन शेयर, सो देयर इज नो प्रॉब्लम, यू कैन हेल्प. Tell me and I can, you know, kind of tweak the course a little bit. अगर ऐसा लग रहा है तो. Anybody any problems? ठीक है, चलो I'll finish my class here.